يا بركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا وقال تعالى في موضع آخر فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون فردانشین اسلامی ماں اور بہنوں, پیارے بچوں, آج کے اس پروگرام میں مجھے جو موضوع دیا گیا ہے وہ ایک ایسا موضوع ہے جسے آج کے دور میں اکثر مسلمان سننا نہیں چاہتے. نماز کی بات جب ہوتی ہے, نماز کی پابندی کی بات جب ہوتی ہے, نماز کی جب محافظت کی بات ہوتی ہے تو بہت سارے مسلمان جو نماز کے پابند نہیں ہیں ان کو ان کے دل میں ایک عجیب طرح کی بے چینی پیدا ہو جاتی ہے. یہ کون سا خطیب آ گیا, کون سا دائی آ گیا نماز کا موضوع لے کر کے. یعنی نماز ایک ایسی عبادت ہے جسے اللہ تعالیٰ نے معراج کی رات میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر کے فرض کیا. نماز یہ تحفہ معراج ہے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کے بارے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرۃ عین فی الصلاۃ, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا ستون قرار دیا. بنی الاسلام علی خمس شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف بھیجا تو انہیں سب سے پہلے دعوت کا جو طریقہ بتایا وہ کیا بتایا؟ سب سے پہلے اس بات کی دعوت دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. جب لوگ اس بات کو مان لیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں, تو انہیں بتانا کہ کلمہ پڑھنے کے بعد اب تمہارے اوپر نماز فرض ہو گئی. انہیں بتانا کہ دنوں رات میں اللہ تعالیٰ نے پانچ وقت کی نمازیں تم پر فرض کی ہیں. اس حدیث سے بھی نماز کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. کلمہ پڑھ لینے سے کام بننے والا نہیں ہے. کلمہ پڑھ لیا نماز پڑھتے ہی نہیں ہے, نماز کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. بے نمازیوں کے بارے میں انشاءاللہ میں بھی بتاؤں گا. نماز کی اہمیت کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جگہ جگہ نماز کا تذکرہ فرمایا اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ, اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ, نماز قائم کرو زکوٰۃ ادا کرو, نماز قائم کرو زکوٰۃ ادا کرو. کیوں؟ نماز اتنی عظیم الشان اور اہم عبادت ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب لیا جائے گا. قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا. ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه الصلاه, سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا. آج کتنے مسلمان مرد ہیں, عورتیں ہیں, بھائی ہیں, دوست اور احباب ہیں جو بولتے ہیں مولانا صاحب میں بہت نیکی کا کام کرتا ہوں لیکن نماز نہیں پڑھ پاتا, نماز نہیں پڑھ پاتا, نیکی کے بہت سارے کام کرتا ہوں. اگر آپ نیکی کے بہت سارے کام کرتے ہیں اور نماز نہیں پڑھتے
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ दिल में पैदा करो। अल्लाह ताला कयामत के दिन सबसे पहले दूसरी नेकियों के बारे में नहीं सवाल करेगा, नमाज के बारे में सवाल करेगा। अगर नमाज में आप नाकाम हो गए तो आगे मराहिल आपके नाकाम हो जाएंगे, अगर नमाज कामयाब निकली तो अगले मराहिल भी आपके लिए कामयाब हो जाएंगे। और इसी तरह आज कितने लोग हैं जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं और पूरी जिंदगी बेनमाजी की हालत में गुजार देते हैं, नमाज की कोई परवाह नहीं करते। औरतें भी हैं, मर्द भी हैं, जवान भी हैं, बूढ़े भी हैं, पूरी जिंदगी गुजर जाती है बेनमाजी की हालत में चले जाते हैं। बहुत तौफीक होती है तो रमजान में नमाज पढ़ लेते हैं, और तौफीक होती है तो जुमा में पढ़ लेते हैं, और तौफीक होती है तो ईदेन में पढ़ लेते हैं। ये चंद नमाजें हैं, रमजान की नमाज, जुमा की नमाज, ईद उल फित्र की नमाज, ईद उल अज़हा की नमाज, जनाजे की नमाज। इन नमाजों के अलावा जो पंज वक्ता नमाजें हैं, नमाज पढ़ने की तौफीक नहीं होती। वादा करते हैं अगले जुमा से पढ़ेंगे, अभी पढ़ेंगे तभी पढ़ेंगे, और मौत की घड़ी आ जाती है, मौत का वक्त आ जाता है, दुनिया से चले जाते हैं। बेनमाजी होने की हालत में वो दुनिया से चले जाते हैं और बेनमाजी होने की हालत में मर जाते हैं। और इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बैन रजुल व बैन शिर्क वल कुफ्र तर्कुस सलाह, एक आदमी के दरमियान, बंदे मोमिन और काफिर के दरमियान फर्क करने वाली चीज नमाज है। आज कितने अपने आप को मुसलमान कह लो, अहले तौहीद कह लो, नमाज की परवाह नहीं करते हो, अंजाम बिगड़ जाएगा, कब्र में हालात बिगड़ जाएंगे, मैदान महशर में रोना पड़ेगा, अफसोस करना पड़ेगा। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदे मोमिन के दरमियान और काफिर के दरमियान फर्क करने वाली चीज नमाज है। आज बंदे मोमिन के चेहरे पर दाढ़ी नहीं, बंदे मोमिन जो अपने आप को बोलता है नमाज नहीं पढ़ता, बंदे मोमिन जो अपने आप को बोलता है नबी की सुन्नतों से मोहब्बत नहीं करता, गैर मुस्लिम में उसमें क्या फर्क रह गया? कितने लोग मर जाते हैं, जनाजे की नमाज नहीं नसीब होती, कोई फर्क ही नहीं है, कोई पहचान ही नहीं है, कोई तमीज करने की चीज उनके अंदर मौजूद नहीं है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अकीमुस्सलात वला तकूनू मिनल मुश्रिकीन, नमाज कायम करो और मुश्रिकों में से मत हो जाओ। कितना बड़ा अल्लाह का, कितना अजीम शान फरमान है कि अल्लाह ताला ने डंगे की चोट पे ऐलान कर दिया, अकीमुस्सलाह वला तकूनू मिनल मुश्रिकीन, नमाज कायम करो और मुश्रिकों में से ना हो जाओ। किस कदर दिलों को दहलाने वाली आयत करीमा है कि अल्लाह ताला ने मोमिन बंदों को वार्निंग दी है, नमाज पढ़ो, नमाज कायम करो, वरना तुम्हारा शुमार मुश्रिकों में से हो जाएगा। मुश्रिकों में से होने से अल्लाह मना फरमाता है, नमाज कायम करने का अल्लाह हुक्म देता है। आज हम और अपने आप को मुसलमान कहते हैं, अहले तौहीद कहते हैं, सच्चे ईमान के दावेदार कहते हैं, और हमारी फज्र की नमाज गायब, असर की नमाज गायब, मगरिब की नमाज गायब, नमाज की कोई परवाही नहीं है, और बड़े बड़े दावे हमारे, हम तो ऐसे, हम तो वैसे, अल्लाह अकबर। और इसी तरह से शकीक बिन अब्दुल्ला अत्ताबी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, ताबई हैं, कहते हैं सहाबे किराम नमाज के छोड़ने के अलावा किसी काम के छोड़ने को कुफ्र नहीं समझते थे, नमाज छोड़ना उनके यहाँ कुफ्र था, अल्लाह अकबर। और ये नमाज एक ऐसी इबादत है जो बंदे को गुनाहों से बचाती है, बुराइयों से बचाती है, फास्ट कामों से बचाती है। अल्लाह ने फरमाया, वाकिमुस्सलाह इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाय वल मुनकर, नमाज कायम करो, सही मानों में जब नमाज कायम करोगे तो वो नमाज तुमको बेहयाई से रोकेगी, बुरे कामों से रोकेगी, गलत कामों से तुम बाज आ जाओगे। अल्लाह अकबर। नमाज एक ऐसी इबादत है जो मैदान जंग के अंदर भी माफ नहीं है, दुश्मन से मुठभेड़ हो रही है, दुश्मन से मुकाबला हो रहा है, एक तरफ दुश्मनों की फौज है, एक तरफ मुसलमानों की फौज है, वहां भी नमाज कायम करना है, वहां भी नमाज से छुटकारा नहीं। जंगे खंदक के मौके पर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असर की नमाज फौत हो गई, आपने बद्दुआ दिया ऐसे लोगों को जिनकी वजह से नमाज फौत हुई थी, मल अल्लाहु बियूतहुम व कुबूरहुम नारा, अल्लाह इनके घरों को और इनकी कब्रों को जहन्नम की आग से भर दे, इन जालिमों ने हमको नमाज असर से रोक दिया और हमारी नमाज फौत हो गई, अल्लाह अकबर। ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वार नहीं। और यहां तक फरमाया आपने, मेरा जी चाहता है कि इकामत कही जाए, मैं अपने मुसल्ले पे किसी सहाबी को खड़ा कर दूं
और निकल जाऊं मदीना की गलियों में, देखूं अजान की आवाज सुनने के बावजूद भी जो लोग मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए नहीं है उनके घरों में आग लगा दूं। अल्लाह अकबर। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जो रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजे गए, सारे जहानों के लिए रहमत बना करके भेजे गए। जालिम से लिया जुल्म का बदला न किसी वक्त, जालिम से लिया जुल्म का बदला न किसी वक्त, मारा भी तो अखलाक की तलवार से मारा ये जालिम जालिमों को। और इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मनों को माफ कर देते थे, लेकिन जब नमाज की बात आई तो आपने कहा मेरा जी चाहता है कि मैं मदीना की गलियों में निकल जाऊं और देखूं कि कौन मुसलमान बदबख्त अपने घरों में अजान की आवाज सुन करके बैठे हुए हैं, जमात में और नमाज में हाजिर नहीं होते। अल्लाह अकबर। और इसी तरह से नमाज एक ऐसी इबादत है जिसके करने की वजह से हमारे जो छोटे छोटे गुनाह है वो माफ होते रहते। नमाज गुनाहों का कफारा है, हमारा और आपका और सारी माओ बहनों का अकीदा है। फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनुहु फहुवा फी ईशतिर राज़िया वअम्मा मन खफ्फत मवाज़ीनुहु फउम्मुहु हाविया। कयामत के दिन नेकियों का पल्ला भारी हो तो जन्नत मिलेगी, गुनाहों का पल्ला अगर लटक गया नीचे चला गया भारी हो गया तो जहन्नम में जाएंगे। क्या हमने कभी सोचा इस बात पर, कभी हमने गौर किया इस बात पर कि हम गुनाह करते जा रहे हैं, गुनाह करते जा रहे हैं, नेकी भी नहीं करते, नेकी को और इसी तरह से गुनाहों के मिटाने वाले काम भी नहीं करते। नमाज एक ऐसी इबादत है जो छोटी छोटी जो गुनाह होते हैं ना फरमानी के काम हम करते हैं सबको मिटा देती है। इन्नल हसनात यज़हिबन सय्यात, नेकियां बुराइयों को मिटा देती हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, बयान करते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रायतुम लो अन्न नहरन बिबाब अहदिकुम यगतसल मिनहु कुल यौम खम्स मरात। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भला बताओ अगर तुम में से किसी आदमी के घर के सामने कोई दरिया बह रहा हो, कोई नदी बह रही हो, नहर बह रही हो, और उस नहर में वो रोजाना 5 मरतबा गुसल करे, अपने बदन को साफ करे, अपने आप को नहलाए, हल यबका मिन दर में ही शयून, क्या उस शख्स के जिस्म पे मैल बाकी रहेगा, गलाजत गंदगी बाकी रहेगी? सहाबे किराम ने कहा नहीं बाकी रहेगी। आपने फरमाया फ़ज़ालिक मसलु सलवातिल खम्स, यही हाल 5 वक्त नमाजों को कायम करने वालों का है, अल्लाह उनके तमाम गुनाहों को मिटा देता है। अल्लाह अकबर। गुनाहों को दरगुजर कर देता है, गुनाह मिट जाते हैं, नमाजी गुनाहों से पाक साफ होकर के जिंदगी गुजारता है और उसको अच्छी मौत की तौफीक होती है, क्योंकि नमाज पढ़ने वाला अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है। और इसी तरह से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की फजीलत बयान करते फरमाया सलातुन नूर, नमाज नूर है, नमाज रोशनी का काम करेगी, कब्र के अंदर परिसरात के अंदर जहां हमको रोशनी की जरूरत पड़ेगी नमाज रोशनी बन जाएगी। अल्लाह अकबर। और इसी तरह से नमाज बंदे मोमिन को कब्र के अजाब से बचाने वाली इबादत है। सही इब्ने हिब्बान की रवायत है, सही तरगीब तरहीब की रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल मैता इज़ा उज़िया फी क़ब्रिही इन्नहु यस्मउ ख़फ़्क़ा निआलिहिम हीन युवल्लूना मुदबिरीन फ़इन काना मुमिनन कानत अस्सलातु इंदा रासिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गौर करो मेरी माओ बहनों, मेरे दोस्त अहबाब, सामईन इकराम, गौर करो इस हदीस पे, क्या फरमाया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बेनमाजी होकर के मरने वाले या बेनमाजी होकर जिंदगी गुजारने वाले, उनकी मौत अगर बेनमाजी होने की हालत में होती होगी तो कब्र में क्या उनके साथ मरहला पेश आता होगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब लोग किसी मरने वाले को उसकी कब्र में दफन कर देते हैं और वापस लौटने लगते हैं इन्नहु यस्मु खफ्क़ा निआलिहिम तो वो उनके जूतों की आवाज को सुनता है, उनके वापस लौटने की आवाज को सुनता है, हाय हाय ये तो सारे लोग छोड़कर जा रहे हैं, सारे लोग छोड़कर चले गए, दोस्त अहबाब खानदान वाले कबीले वाले कोई भी हमारे साथ मौजूद नहीं है। उसके बाद क्या होता है मालूम है, जैसे लोग गए कब्र में मुर्दा अकेले रह जाता है, उसके साथ उसके आमाल होते हैं,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फइन काना मुमिनन कानत अस्सलातु इंद रासिही, जैसे ही मुर्दे को कब्र में दफन किया जाता है लोग वापस लौटते हैं, नमाज सिरहाने खड़ी हो जाती है, नमाज सिरहाने खड़ी हो जाती है, रोजा जाए जानिब खड़ा हो जाता है, जकात बाएं जानिब खड़ी हो जाती है, दूसरी नेकियां पैर के पास खड़ी हो जाती है, सदका खैरात सिला रहमी लोगों के साथ भलाई के काम करना, ये सारे सिक्योरिटी का काम करते हैं वहां कब्र के अंदर। अजाब कब्र का फरिश्ता सिरहाने के पास आता है, सर की तरफ आता है और कहता है मैं दाखिल हो जाऊं, नमाज कहती मा क़िबली मदखल, इधर से तो मैं नहीं दाखिल होने दूंगी। अजाब कब्र का फरिश्ता कब्र में घुसना चाहता है, नमाज खड़ी हो जाती, क्या कहती है मा क़िबली मदखल, इधर से दाखिल नहीं हो सकती तुम। अल्लाहु अकबर, यहां गौर करने का मकाम है कि जो लोग बेनमाजी होकर के मरते होंगे या बेनमाजी होने की हालत में दुनिया से जो लोग चले जाते हैं उनके पास नमाज का अमल नहीं होता, कौन गारंटी देगा कि उन्हें कब्र के अजाब से बचा लिया जाएगा? कौन गारंटी देगा कि अजाब कब्र का फरिश्ता उसका बाप रोक लेगा, उसका भाई रोक लेगा, उसका जो है रिश्तेदार या दोस्त रोक लेगा और कहेगा नहीं इसमें दाखिल नहीं हो सकते, ये मेरा भाई है। अजाब कब्र के फरिश्ते को कौन रोक सकता है, मेरा बेटा है इसमें मत जाओ, अरे जाएंगे कैसे नहीं, वापस तो लौट आते हैं ना, दफनाने के बाद तो हम लौट आए, कोई वहां बाकी नहीं रहता सिवाय उसके आमाल के, वो नमाज का अमल जो होता है वो अजाब कब्र के फरिश्ते को रोक देता है, नमाज की जो इबादत होती है अजाब कब्र के फरिश्ते को रोक देती है और कहते मा क़िबली मदखल, इधर से दाखिल नहीं हो सकते। उसके बाद रोजे का तस्करा है, दाएं जानेब आता है अजाब कब्र फरिश्ता, वहां अगर रोजा है तो ठीक है वरना वहां भी दाखिल होने की कोशिश करके वो दाखिल हो जाता है। ऐसी सारी नेकियों का तस्करा किया कि नमाज सिरहाने होती है, रोजा दाएं जानिब होता है, जकात बाएं जानिब खड़ी होती है और दूसरे नेकी भलाई के काम पैरों के पास खड़े होते हैं, ये सिक्योरिटी का काम करते हैं, सामने भी दाएं भी बाएं भी पैरों के पास भी, ये सारे के सारे नेक अमाल क्या होते हैं उसके लिए हिफाजत का जरिया बन जाते हैं और इनमें सबसे अहम इबादत नमाज है क्योंकि सर की तरफ ये खड़ी रहती है। अल्लाह अकबर, हमें आपको गौर करना चाहिए अगर बेनमाजी की हालत में हम मरे तो अजाब कब्र के फरिश्ते को हमारी कब्र में दाखिल होने से कौन रोकेगा? दुनिया की कोई ताकत रोक सकती है? दुनिया की कोई कुव्वत रोक सकती है? नहीं रोक सकती। तो फिर बेनमाजी होकर क्यों घूम रहे हो? नमाजों की परवाह क्यों नहीं है? नमाजों का मकाम मर्तबा क्यों नहीं समझते? नमाज के वक्त होटलों में चौराहों में क्यों बैठे रहते हो? नमाज के वक्त बहुत सारी माएं और बहनें टेलीविजन खोल करके सीरियल क्यों देखती रहती हैं? सीरियल देखना ना भूले, नमाज भूल जाती है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मरतु इज़ा सल्लत खमसहा व सामत शहरहा व हसनत फरजहा व अताअत बालहा, औरत जब पांच वक्त की नमाज पढ़े फर्ज नमाज, रमजान के रोजे रखे, अपने शर्मगाह की हिफाजत करे, अपने शोहर की खिदमत करे तो उसे चाहिए कि जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। हमारी माँ बहनों गौर करो, नमाज कितनी अहम इबादत है, नमाजों से गाफिल होकर के जिंदगी गुजार रही हो, शोहर नमाज की तालीम दे कि ना दे, घर वाले नमाज की तालीम दे कि ना दे, हमने से हर एक को अपनी कब्र की फिक्र होनी चाहिए। हमें भी कब्र में जाना है, हमें भी मरना है और कब्र में जाने के बाद कोई हमारे साथ रहने वाला नहीं है सिवाय हमारे अमाल के, अच्छे हों अमाल या बुरे अमाल हों वही हमारे साथ जाएंगे। अल्लाहु अकबर। और इसी तरह से नमाज बेनमाजी का अंजाम तो कब्र में आपने देख लिया कि कब्र में अजाब कब्र का फरिश्ता अगर नमाज नहीं है तो घुसना लाजमी है क्योंकि पहला दरवाजा जिससे अजाब कब्र का फरिश्ता घुसना चाहता है वो यही नमाज रोक देती है, उस दरवाजे को बंद कर देती है। अल्लाह अकबर। और इसी तरह से ऐसे लोग ये मत समझे कि हम नमाज नहीं पढ़ते, फज्र में सोते रहते हैं, मस्जिद के महल्ले में है, मस्जिद की ग्राउंड में है, मस्जिद के करीब सो रहे हैं, फज्र की नमाज हो गई, मालूम नहीं उनको, परवाह ही नहीं, एक दिन दो दिन तीन दिन पूरे पूरे महीने नमाज गायब, नमाज में हाजिर ही नहीं होते। स्कूल का टाइम है फौरन टाइम पे हाजिर हो गए, दुकान का टाइम है टाइम पे हाजिर हो गए, गाड़ी पकड़ने का टाइम है टाइम पे हाजिर हो गए, मस्जिद के बगल में सोते रहते। कितने बदबख्त मुसलमान नमाजों में हाजिर नहीं होते जबकि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो लोग नमाजों की मुहाफिजत करते हैं
नमाजों पर मुदावमत करते हैं, ये नमाज उनके लिए हुज्जत होगी, बुरहान होगी और जहन्नम से आजादी हासिल करने का जरिया बन जाएगी, जहन्नम से नजात हासिल करने का जरिया बन जाएगी। ये नमाज कायम करने वाले जो बंदे हैं, नमाज कायम करने वाली जो अल्लाह की बंदियां, बड़ी खुश नसीब हैं वो, अल्लाह ताला उनको मजीद तौफीक दे। जिनको नमाज की परवाह रहती है, निगाह घड़ी पर टिकी रहती है, मुझे इतने टाइम से इतने टाइम तक मस्जिद जाना है, नमाज की पाबंदी करना है, मेरी नमाज चली ना जाए, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला कब्र के अजाब से बचा लेता है। और जब फरिश्ता सवाल करने के लिए आता है, उनको मंजर दिखाया जाता है कि सूरज डूबने वाला, अभी डूब जाएगा सूरज, अभी डूब जाएगा सूरज, कहते हैं जरूरी उसल्ली। ओहो, बंदे मोमिन की शान क्या होती है, नमाजी बंदे की शान क्या होती है, कब्र के अंदर भी वो फरिश्तों के सामने सवालों का जवाब देने से पहले बोलता है, छोड़ो मुझे नमाज पढ़ लेने दो, मेरी नमाज चली जाएगी, मेरी असर की नमाज चली जाएगी, मेरी असर की नमाज कजा हो जाएगी, ये सूरज डूबने वाला है, मेरी नमाज चली जाएगी। अल्लाह अकबर, अंदाजा लगाइए क्या हमारी असर की नमाज इतनी मजबूत है, क्या अपनी नमाजों से इतनी मोहब्बत करते हैं कि वहां कब्र में सवाल करने के लिए मुनकर नकीर आए और हम उनसे छुट्टी मांगे नमाज पढ़ लेने दे उनको। आज दुकान के लिए हम नमाज को कुर्बान कर देते हैं, बच्चों के लिए बीवी के लिए नमाज को कुर्बान कर देते हैं, वो कब्र के अंदर भी नमाज बंदे मोमिन को याद रहती है। मैं अर्ज कर रहा था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नमाज की मुहाफजत करते हैं, नमाजों की पाबंदी करते हैं, उनके लिए नमाज हुज्जत होगी, बुरहान होगी और जहन्नम से निजात का जरिया बन जाएगी। और जो लोग नमाज की मुहाफजत नहीं करते, नमाज की पाबंदी नहीं करते, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसे लोगों को कयामत के दिन मुसलमानों के साथ नहीं, मोमिनों के साथ नहीं, बल्कि कारून के साथ, हामान के साथ, फिरौन के साथ, उबै इब्ने खल्फ के साथ, इन जालिमों के साथ उनका हश्र किया जाएगा और कहा जाएगा, ऐ बेनमाजी मुसलमानों, निकल जाओ, मोमिन बंदों से अलग हो जाओ और खड़े हो जाओ फिरौन के साथ, कारून के साथ, हामान के साथ, उबै इब्ने खल्फ के साथ, क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के अंदर ऐलान कर दिया है कि जो नमाज की मुहाफजत नहीं करता वो नबी के साथ नहीं रहेगा, वो सहाबा के साथ नहीं रहेगा, वो अल्लाह के वलियों के साथ नहीं रहेगा, बल्कि उसका हश्र फिरौन के साथ, कारून के साथ, हामान के साथ और उबै इब्ने खल्फ के साथ होगा। यह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, कोई झूठी या इधर उधर की बात नहीं है, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। आज दुनिया वालों की बातों पे गौर करते हो, यकीन करते हो, कभी नबी की बात पे भी यकीन करके देखो, इस पे गौर करके देखो, नमाज की परवाह नहीं है, नमाज छोड़ते जा रहे हैं, नमाज कजा हो रही है कोई परवाह नहीं है, रकात छोड़ती जा रही है कोई परवाह नहीं है, इस पर हमें गौर करना होगा और अपनी जिंदगी के जो है डगर को दुरुस्त करना होगा, हमारी जिंदगी किस रुख पे जा रही है उसकी इसलाह करनी होगी, वरना हमें अफसोस करना पड़ेगा कयामत के दिन भी, जलील हो जाएंगे, रुसवा हो जाएंगे। दुनिया में तो अहले हदीस अपने आप को कहते थे, दुनिया में अपने आप को अहले तौहीद कहते थे, अरे आज फिरौन के साथ खड़ा है, ये औरत फिरौन के साथ, ये मर्द फिरौन के साथ, कामा हारून और जिसी तरह से कारून के साथ खड़ा है, हामान के साथ खड़ा। ये हामान, कारून, फिरौन कौन लोग थे? अल्लाह के जालिम थे, ये जालिम लोग थे, अल्लाह की नाफरमानी करने वाले लोग थे, गुस्ताख लोग थे, अल्लाह ताला के शान में गुस्ताखी करने वाले लोग थे। और इसी तरह से मैं